जब जिंदगी आपको चुनौती दे तो हर चुनौती को स्वीकार करो। आपकी हार इसमें नहीं है कि जिंदगी में आपको एक ठोकर लगी और आप गिर गए। गिरने में आपकी हार नहीं है, आपकी हार तो गिरकर भी ना उठने में है। और जब गिरकर उठते हैं ना तो दर्द होता है। जब कोई बड़ा फेल्योर आता है तो मोटिवेशन गिर जाता है बुरी तरह से। दर्द होता है दिल में जब किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो और वो फिर भी ना मिले। लेकिन याद रखना कि जब जब जिंदगी आपको गिराए तो गिरने के बाद क्या आप में उठने की क्षमता है? क्या आप उठने की कोशिश भी कर रहे हो? क्या आप उस ठोकर को, उस हार को, उस दर्द को पी करके आगे बढ़ने को तैयार हो? अगर हाँ तो यही वो मोमेंट है जब आप 99% लोगों से आगे निकल